मिरियो की कोक परमानेंटली जा चुकी है, तो अब क्या होगा मिरियो के साथ? क्या वो अपनी नंबर 1 हीरो बनने की जर्नी को पूरा कर पाएगा, या वो हीरो बनने का सपना छोड़ देगा, या मिरियो को किसी वजह से उसकी कोक वापस मिल जाएगी? तो आज की वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। स्वागत है आपका हिंदुस्तानी सेनपाई में। रीसेंट एपिसोड में हमने देखा कि चिसाकी क्वर्क डिसेबल करने वाली बुलेट से मिरियो की क्वर्क मिटा देता है, लेकिन पावर्स खोने के बाद भी मिरियो एरी को प्रोटेक्ट करता है मिडोरिया, आइजावा और नाइट आई के वहां पहुंचने तक। もう決して君を悲しませない。俺が君のヒーローになる。 पावर न होने के बावजूद चिसाकी को कड़ी टक्कर देता है, और ये सब मिरियो कर पाता है उसकी कड़ी ट्रेनिंग की वजह से, जो उसने खुद सर नाइट आई के पास इंटर्नशिप के वक्त ली थी। अब बात आती है कि मिरियो का क्या होगा। जैसा कि चिसाकी ने कहा था कि ये जो बुलेट्स हैं वो परमानेंटली क्वर्क को डिसेबल कर देती हैं या उन्हें एक तरीके से ख़त्म करती है। और अगर ये सच है तो अब मिरियो का क्या होगा? देखो, अब मिरियो के पास सिर्फ 2 रास्ते बचते हैं। एक तो कि वो अपना सपना छोड़ दे एक हीरो बनने का, या फिर वो एक हीरो बने बट बिना किसी क्वर्क के। तो मिरियो के लिए इतना मुश्किल नहीं होना चाहिए बिना किसी क्वर्क के हीरो बनना, क्योंकि वो हैंड टू हैंड कॉम्बैट में एक्सपर्ट है। और नाइट आई के ट्रेनिंग के वक्त नाइट आई ने उसे एक बहुत स्पेशल टेक्निक सिखाई थी, जिसमें वो अपने एनिमी का नेक्स्ट मूव प्रेडिक्ट कर सकता है। तो इससे साफ होता है कि मिरियो बिना पावर के भी एक अच्छा हीरो बन सकता है, भले ही वो नंबर 1 ना बन पाए। अब बात आती है कि क्या मिरियो को उसकी क्वर्क वापस मिल सकती है, और अगर हाँ तो कैसे? तो अब इसमें 3 पॉसिबिलिटीज़ हैं। पहली ये कि मिरियो की क्वर्क अपने आप वापस आ जाए, जैसे तमाकी के साथ हुआ था जब तमाकी को बुलेट लगी थी। ओके, वो एक दिन में आ गया था, बट हो सकता है कि ये बुलेट का असर ज़्यादा टाइम तक के रहे और मिरियो की क्वर्क आने में ज़्यादा टाइम लगे, जैसे 1 हफ्ता, शायद 1 साल। दूसरी ये है कि शायद मिडोरिया अपनी क्वर्क यानी वन फॉर ऑल मिरियो को ऑफर करे, क्योंकि हम सब जानते हैं कि सर नाइट आई मिरियो को ऑल माइट का सक्सेसर बनाना चाहते थे, और ऑल माइट खुद भी मिरियो को अपना सक्सेसर बनाने वाले थे मिडोरिया से मिलने से पहले। और जब ये बात मिडोरिया को पता चली तो ये सुनकर उसे बहुत बड़ा झटका लगा था। और शायद जब मिडोरिया को पता चलेगा कि मिरियो की क्वर्क हमेशा के लिए जा चुकी है एरी को बचाते हुए, तो हो सकता है कि मिडोरिया को लगे कि मिरियो वन फॉर ऑल के ज़्यादा लायक है मिडोरिया से, और वन फॉर ऑल मिरियो को ऑफर करे। और तीसरी है कि एरी अपनी क्वर्क यूज़ करके मिरियो को वापस उस स्टेट में ला दे जब मिरियो के पास उसकी क्वर्क थी। तो हम सब जानते हैं कि एरी की क्वर्क है रिवाइंड, मतलब कि वो किसी की भी बॉडी स्टेट में पीछे जा सकती है। मींस ऑब्जेक्ट वही रहेगा, बस कंडीशंस चेंज हो जाएंगी। जैसे अगर हम मिरियो का एग्जांपल लेते हैं, तो अभी मिरियो के पास क्वर्क नहीं है, तो एरी उसको उस स्टेट में भेज सकती है जब उसके पास क्वर्क था, बट वी आर नॉट श्योर कि वो ऐसा बड़े स्केल पे कर सकती है। और शायद इस तरह मिरियो को भी उसकी क्वर्क वापस मिल जाए, लेकिन ये तो तब हो पाएगा जब मिडोरिया एरी को बचा पाएगा। तो अब बस वेट करते हैं नेक्स्ट एपिसोड का। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर देना, और हमारे नए चैनल हिंदुस्तानी सेनपाई को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। 緑谷、もうエリちゃんの保護はかなわない。見てしまった。私と貴様が殺される。千咲が逃げおおせる未来を。そうだとしても、余計なお世話だとしても、君は泣いてるじゃないか。誰も死なせない。君を助ける。